बिल्ली ने खुदाई की और एक खिलौनों से भरा बक्सा निकाला। सभी बच्चे खुशी से चिल्लाए, हमने खजाना पाया। बच्चे और बिल्ली घास पर बैठे थे, उनके चारों ओर खिलौने थे। उन्होंने कहा, यह सबसे अच्छा दिन है, और खेलते हुए हंसते रहे। सूरज ढल रहा था और बिल्ली ने सोचा, आज का दिन बहुत मजेदार था। बच्चों ने खिलौनों को बक्से में रखते हुए कहा, कल फिर आना। बिल्ली अपने बिस्तर में झपकी ले रही थी। उसने सोचा, क्या शानदार दिन था। उसके सपनों में खिलौनों और खुशियों का मेला था। प्यारी बिल्ली सुबह उठी और सोचा, आज फिर एक नया दिन है। उसने अपने खिलौनों के बारे में सोचा और कहा, मैं फिर से अपने दोस्तों के साथ खेलने जाऊंगी।